हेलो मिस बेबी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी बनाकर लाया हूँ। बेबी जी, मैं उम्मीद करता हूँ शायरी आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो चलिए देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करें। कि तरस रहे हैं बड़ी मुद्दतों से हम अपनी मोहब्बत का इजहार लिख दो। कि तरस रहे हैं बड़ी मुद्दतों से हम अपनी मोहब्बत का इजहार लिख दो। दीवाने हो जाए जिसे हम पढ़ के, कि दीवाने हो जाएं जिसे हम पढ़ के, कुछ ऐसा तुम एक बार लिख दो। कि कुछ ऐसा तुम एक बार लिख दो। लव यू बेबी, लव यू।